Hello everyone. So this is Rajat Pradhan. So this is Rajat Pradhan. So today I'm just going to so about the mechanical terms, like हम लोग कैसे mechanical में काम करते हैं, like in a safety field. So how we work in a like a mechanical way. So have you seen that all structures? So it all comes in a mechanical way. So जितने भी यहाँ पर हम लोग काम काम करें, जितने भी ये सब मैकेनिकल में आता है, सो हम इस तरह से यूज़ लाइक काम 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 करते हैं। और जितने भी आप इक्विपमेंट है, ये आपका ये जो आपका so I'm just going to say about the equipment which we use in our construction companies, so our construction. So here the like gas cylinder. So I know this is not like good conditions, but little bit is like a down. बट ये जो है आपका ऑक्सीजन है, और ये जो है आपका ये जो हम ये जो एल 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 पी जी है, तो ये तो हम इसमें यूज़ करते हैं। और उसके बाद हम उसमें यूज़ करते हैं लाइक इसका फोल्डिंग यूज़ करते हैं। तो बाकी ये जो लाइट के लिए हम लोग ये डीपी पैनल यूज़ करते हैं, और ये आपका वेल्डिंग मशीन यूज़ करते हैं। सो अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए रिगार्डिंग द लाइक डिफरेंस बिटवीन सिविल एंड मैकेनिकल, तो मैं आपको अच्छी तरह से हेल्प कर सकता हूँ। प्लीज़ सब्सक्राइब माई वीडियो एंड थैंक यू।